खामोशी। जब इंसान को इस बात का इदराक हो जाता है कि अल्लाह सब कुछ देखता है और सब कुछ जानता है, तो वो खामोशी की आखिरी सीढ़ी पर पहुंच जाता है, जहां किसी से कोई शिकवा नहीं रहता, जहां दिल शिकायतें नहीं करता। वो तड़पता तो बहुत है मगर आहें नहीं भरता, क्योंकि ये वो मकाम होता है जहां तमाम बातें और तमाम मामलात अल्लाह के सुपुर्द कर दिए जाते हैं। इस लम्हे की तकलीफ और अजियत को अल्लाह के सिवा कोई नहीं जान सकता। लोगों से तो वैसे भी कोई तवक्कु नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि इंसान ऐबों को छिपाने में कमज़ोर और उन्हें अयां करने में बहुत मजबूत होता है। ये बस अल्लाह ही है जो पर्दा रखता है। शुक्र कीजिए कि इंसान खुदा नहीं है, वरना न ये कायनात बाकी रहती और न कोई इंसान।